हेलो गाइस, मेरा नाम है नितिन और आप लोग देख रहे हैं ड्रीम आर्मी 2756। और आज के वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं दिस प्रोडक्ट एंड रिव्यू भी करेंगे, जो कि एक कॉफ़ी मेकर है। और ये वीडियो कोई पेड वीडियो नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसा कंटेंट आपसे छूट ना जाए।